हेलो माय यूट्यूब फैमिली, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे थर्ड ब्लॉग में। आप सेकंड और फर्स्ट ब्लॉग प्लीज़ देख लीजिएगा। और यहाँ मैं बना रही हूँ पोटो की सब्ज़ी। कितने कितने लोग पोटो के बारे में जानते हैं, प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। ये एमपी में ही मैंने देखा है पोटो, और कहीं भी नहीं देखा है। प्लीज़ आप लोग बताइएगा कि आप लोग पोटो के बारे में जानते हैं। ये देखिए, तेल में मैंने पंचफोरन और तेज़पत्ता और लाल मिर्ची डाल दिया है। तेल गरम होने के बाद, सरसों का तेल है, तेल अच्छे से गरम होना चाहिए, धुआं निकलने लगे तेल में, तभी आप तेज़पत्ता, लाल मिर्ची और पंचफोरन डालें। पंचफोरन नहीं है तो जीरा भी डाल सकते हैं, मेथी भी डाल सकते हैं। उसके बाद से मैंने प्याज डाल दिया है और हींग भी डाला था मैंने। प्याज को सुनहरा होने तक अब भून लेंगे, ब्राउन होने तक। देखिए यहाँ पे प्याज भून रहा है, थोड़ी देर और लगेगा, 5 से 10 मिनट तो लग ही जाता है प्याज भूनने में। प्याज की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा है, इसलिए थोड़ा सा और टाइम लग रहा है। ये है पोटो। देखिए आप लोग कितने लोग जानते हैं पोटो के बारे में, प्लीज़ बताइए कमेंट में। पोटो को भी हमने तेल में फ्राई करके रखा है, धो के इसको काट लिया है, ये गोल गोल होता है। और ये मसाले डाल दिए हैं प्याज में, हमने प्याज भून चुका था। मसाले में जीरा, काली मिर्च, धनिया और आमचूर पाउडर और गरम मसाला, मिर्ची और तेज़ पत्ता हमने पीस लिया है। अब डाल रहे हैं हल्दी और नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। देखिए टमाटर नहीं है हमारे पास, इसलिए हमने आमचूर पाउडर डाला है। अगर आपके पास टमाटर हो तो आप टमाटर डाल सकते हैं। अभी टमाटर क्योंकि महंगा है, इसलिए हमने टमाटर नहीं डाला है, आमचूर पाउडर डाला है। ये पोटो की सब्ज़ी कितने कितने लोग खाए हैं, कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं, कहाँ कहाँ मिलता है, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कि मैंने तो एमपी में ही देखा है, जब से मेरी शादी हुई है मैंने यहीं आके खाया है। ये जो नॉनवेज नहीं खाते हैं उनके लिए बहुत अच्छी रेसिपी है। मैं तो नॉनवेज नहीं खाती हूँ, तो मेरे लिए ये बेस्ट सब्ज़ी है। जो नॉनवेज नहीं खाता है उसके लिए ये सब्ज़ी है, और कटहल की सब्ज़ी होती है, और पनीर की, छोले, यही सब तो होती हैं। अब मसालों को हम लोग भून लेंगे 10 मिनट तक, 10 से 12 मिनट लगेगा भूनने में। अच्छे से भून लेंगे जब तक तेल ना छोड़ दे मसालों से। कैमरा थोड़ा हिल रहा है, वो अवॉइड करिएगा, क्योंकि मैंने अपने बच्चे को पकड़ा रखा था कैमरा। क्योंकि बहुत गर्मी है, यहाँ बारिश भी नहीं हो रही है। कहाँ कहाँ बारिश नहीं हो रही है प्लीज़ कमेंट में आप लोग बताइएगा। यहाँ 3 दिन से बारिश नहीं हो रही है, बहुत गर्मी है इधर। तो बस ये जो कमरे में हम लोग बना रहे हैं, इसमें सिर्फ हीटर लगा हुआ है। जैसे पानी वानी गर्म करने के लिए, दाल बना लेते हैं, सब्जी बना लेते हैं। ये हमारा पुराना किचन है, इसलिए थोड़ा बैकग्राउंड ऐसा है, प्लीज़ आप लोग देख लीजिए। पुराना किचन है इसलिए ऐसा है। नया किचन है हमारा, लेकिन जब लाइट रहती है तब हम ये हीटर यूज कर लेते हैं, थोड़ा गैस की बचत भी हो जाती है। अब पोटू भी डाल दिया है हमने, इसको पोटू बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पोटू को भी डाल के हम लोग 10 मिनट तक इसको फ्राई कर लेंगे मसाले के साथ। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, प्लीज़, और लाइक भी कर दीजिएगा, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, और मुझे सपोर्ट कीजिए प्लीज़। देखिए ये भुन चुका है पोटू, बहुत ही टेम्पटिंग दिख रहा है, बहुत ही यम्मी लगता है। तो इसको और थोड़ी देर पका लेंगे मसाले के साथ, खूब बढ़िया से भून लेंगे, खूब भूनेंगे इसको। देखिए तेल छोड़ दिया है मसाले में से, यही निशानी है कि मसाला और सब्ज़ी हमारी भुन चुकी है।
अब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। प्लीज़ आप लोग ठंडा पानी मत डालिएगा, इसमें गर्म ही पानी डालिएगा ताकि स्वाद बरकरार रहे, नहीं तो थोड़ा सा स्वाद वो हो जाता है ना। सब्ज़ी गर्म रहती है और पानी हम ठंडा डाल देते हैं तो वो थोड़ा कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं रहता है, इसलिए हम इसमें गर्म ही पानी डालेंगे। कोई भी सब्ज़ी हो उसमें गर्म ही पानी डालना चाहिए। तो बस 10 मिनट हमने इसको पका लिया है, थोड़ी देर और पकाएंगे। थोड़ा पतला है ग्रेवी, तो थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे इसको और पका लेंगे थोड़ी सी। देखिए बहुत टेम्पटिंग दिख रहा है, कोई भी हमने कलर मिर्ची इसमें कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है, सब नेचुरल है इसमें। वीडियो में मैंने बोला था ना कि मैं खांसी के लिए एक काढ़ा शेयर करूंगी, तो बस इंग्रेडिएंट यहाँ पे तैयार है, आप देख सकते हैं। गुड़ है, अदरक है, तुलसी पत्ता है और अजवाइन है और काली मिर्च है। तो यहाँ पानी मैंने रख दिया था पहले से ही गर्म होने के लिए। सारे इंग्रेडिएंट इसमें डाल देंगे और 10 मिनट तक इसको अच्छे से बिल्कुल पका लेंगे। तुलसी पत्ता है इसमें, गुड़ है, अदरक है और काली मिर्च है और अजवाइन है। ये सारे इंग्रेडिएंट डाल के इसको अच्छे से 10 मिनट तक पका लेंगे हम लोग। पकने के बाद छान के इसको पी लेंगे। दिन भर में कम से कम 3 से 4 बार इसको पीना है। देखिए यहाँ पे तैयार है, क्या मस्त कलर आया है इसका, अब मस्त रेड हो गया है। इसको छान लेंगे। इसको दिन भर में कम से कम 2-3 बार पीना है। इसको पूरे 1 हफ्ते तक कंटिन्यू रखना है, तो पूरी खांसी अच्छे तरीके से आपकी ठीक हो जाएगी और सर्दी में भी काफ़ी राहत मिलेगी। तो बस इसको हम एंजॉय करते हैं। हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? मेरी मम्मा को सपोर्ट करो। मेरी मम्मा का सपोर्ट करो। मेरी मम्मा अभी न्यू न्यू है यूट्यूब पे, मेरी मम्मा भी न्यू न्यू है यूट्यूब पे। उनको अभी सब सीखना है, आगे बढ़ना है। सीखना है, आगे बढ़ना है। तो आपके सपोर्ट से ही ये सब हो पाएगा। तो आपके सपोर्ट से ये सब हो पाएगा। बाय बाय, बाय बाय, सी यू सी यू नेक्स्ट वीडियो। नेक्स्ट वीडियो।